माय स्क्रीन इज विजिबल मैम? यस सर, इट इज शेयरिंग। ओके ओके। इज इट विजिबल मैम? यस सर, इट इज। ओके। So basically today we will discuss about the physiotherapeutic intervention of geriatric care, means different elements or different components of physiotherapy intervention in the form of different types of exercises, different modalities, different ergonomics advice or patients educations. So see here some basic concepts regarding the principle of exercise prescriptions. See here, principle of specificity. The program must be specific to achieve desired outcome. It's no good doing weight training to increase one's flexibility. Or you can say that this principle state that the physiologic adaptation to exercise are specific to the type of exercise performed. For example, if you are dealing with geriatric populations or any geriatric people suffering from mobility deficits or knee degenerative changes, so sometimes we can prescribe some exercises targeting the only quadriceps muscles or hip flexor muscles. So always remember, open chain strengthening training does not increase strength for closed chain task. So we should focus on functional training. It means if your patient suffering from difficulty in stair climbing, so hamein jo exercise interventions dene honge, strengthening exercises quadriceps or gmax ki, वो इसी टास्क के रिलेटेड मींस फंक्शनल एक्सरसाइजेस को ही अडॉप्ट कराना होगा. अदरवाइज जो आप सुपाइन लाइन में हिप फ्लेक्सर एक्सरसाइजेस या लॉन्ग आर्क क्वाड्रिसेप्स एक्सरसाइजेस कराओगे उसका कोई मतलब नहीं बनेगा. नेक्स्ट वन इज प्रिंसिपल ऑफ ओवरलोड्स. टू इफेक्ट चेंज द ट्रेनिंग स्टिमुलस मस्ट एक्सीड द डिमांड प्लेस on an individual by task normally undertaken. Or you can say that rather than creating an artificial target by asking for a set number of repetition, ask the patients to do as many as repetition as possible. For example, if your patients performing more than 20 repetitions, hai na, kabhi kabhi kya hota hai कि जब हम प्रिंसिपल ऑफ ओवरलोड पे काम करेंगे तो उस मरीज को या उस पेशेंट्स को जो भी टास्क आप एडवाइस करोगे तो हमें उसके रिपीटेशंस को काउंट करना होगा. बेसिकली अगर आपका जो बंदा है वो 20 रिपीटेशन से ज्यादा. हेलो, इज इट ऑडिबल मैम? हेलो, हाँ हेलो हेलो. यस सर, इट इज ऑडिबल. We are discussing here principle of overload. To effect change the training stimulus must exceed the demand placed on an individual by task normally undertaken. Clear? तो अगर हम इसमें एक एग्जाम्पल लेके समझने की कोशिश करें कि जो हमारा बंदा है अगर वो कोई भी टास्क 20 टाइम रिपीट कर रहा है तो आपको उसके थ्रेशहोल्ड के हिसाब से आपको डोजेस को डिसाइड करना होगा. यू कैन डिसाइड 60% थ्रेशहोल्ड और वट एवर, बट ऑलवेज रिमेंबर, try to observe the fatigue level of the patients. For example, we should monitor for is our patient is unable to move through their full range of motions,
sometimes your patients use some other substitution patterns, means uses other compensatory mechanism to complete the task. Sometimes your patients during task performance begin to hold their breath. So always try to observe these points. Next one is principle of reversibility. Once a program is discontinued, positive gain will be loss. Principle of initial value. Depending on starting level, some people with low level of ability will have a greater capacity for percentage improvement than other residents who begin with average or above measures. Next, principle of diminishing return. Each person has an individual biological ceiling that determines the extent of a possible training effect. As this ceiling is approached, physical gain will slow and eventually plateau. See here some ACSM recommendation for geriatric populations. Aerobic exercises, flexibility exercises, strengthening exercises, endurance exercises, neuromotor exercises, means being a geriatric physiotherapy, we can use these type of therapeutic exercises according to the needs, according to the variability of the patients, according to demand of the patients. But jab bhi hum ye sari jo bhi exercises hum perform karenge, especially aerobic exercises, तो आपको कुछ precautions लेने होंगे या कुछ calculations करने होंगे, कुछ formulae आप लोगों ने पढ़े होंगे, तो उसके हिसाब से हमें अगर ज़्यादा better है कि थोड़ा सा exercise testing के ऊपर भी हमें काम करने की ज़रूरत पड़ सकती है. तो means we should more focus on aerobic, flexibility, strengthening exercises, endurance exercises, neuromotor exercises are see the different doses of aerobic exercises. You can choose according to variability of the patients or according to needs of the patients. Aerobic exercise, these are the doses of aerobic exercises. For example, आप हम अपने पेशेंट्स को 5 दिन या 5 दिन से ज़्यादा भी एक हफ्ते में मॉडरेट इंटेंसिटी की फिजिकल एक्टिविटी करा सकते हो अकॉर्डिंग टू द पेशेंट्स. है सारे पेशेंट्स को हम मॉडरेट या विगरस या कंबाइंड डोजेज जो ये नहीं देंगे अकॉर्डिंग टू द नीड्स ऑफ द पेशेंट्स. तो यू कैन चूज 5 day or more than 5 day or 3 day more than 3 day, 3 to 5 day a week. Frequency जो aerobic exercises की होगी और intensity measure करने के लिए आपको scale use कर सकते हैं 0 to 10 for level of physical exertion, 5 to 6 for moderate intensity and 7 to 8 for vigorous intensity exercises. Next one is the types of exercises. Any modalities does not impose excessive orthopedic stress, walking, aquatic exercises and stationary cycle exercises we can use. But always remember for geriatric patients, when you are using the static cycles, so always check the height of the seat. क्योंकि मोस्ट ऑफ द टाइम आवर पेशेंट सफरिंग फ्रॉम सम डीजेनरेटिव जॉइंट डिसऑर्डर्स इन हिप और नी और एंकल विच कैन इंक्रीज द पेन ड्यूरिंग दिस एक्सरसाइजेस. तो ट्राई टू अपलिफ्ट द सीट. नेक्स्ट वन इज इंटेंसिटी टाइम्स ऑफ एक्सरसाइजेस. सी हियर फॉर मॉडरेट इंटेंसिटी 30 to 6 minutes पर डे. Per day in bouts of 10 minutes each to total of 150 to 300 minutes per week. Vigorous intensity 20 to 30 minutes per day to total 75 to 100 minutes per week. Next one is endurance exercises. हम लोग हफ्ते में या 2 दिन तक weekly endurance exercises दे सकते हैं. साथ साथ अगर हम इसकी इंटेंसिटी की बात करें तो बर्ग स्केल के ऊपर मॉडरेट इंटेंसिटी
टाइप्स ऑफ एक्सरसाइजेस की अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे वी कैन प्रिस्क्राइब द वॉकिंग, आरिस्टेयर, क्लाइंबिंग, है ना, ये अकॉर्डिंग टू द पेशेंट्स कंफर्ट और अकॉर्डिंग टू द पेशेंट्स नीड्स. ऑल पेशेंट्स आर नॉट इंडिकेटेड फॉर एंड्योरेंस एक्सरसाइजेस. बिफोर प्रिस्क्राइब द एंड्योरेंस एक्सरसाइज वी शुड प्रॉपरली इवेलुएट द पेशेंट्स. नेक्स्ट वन इज जब हम इसको परफॉर्म करेंगे या इंस्ट्रक्ट करेंगे तो कुछ चीज़ों को हमें ध्यान में रखना होगा या पेशेंट्स को हमें कुछ इंस्ट्रक्शंस भी देने होंगे. फॉर एग्जांपल ये सारी जो एक्सरसाइजेज हैं स्टार्ट आउट स्लोली एंड प्रोग्रेस बाय इंक्रीजिंग द टाइम बाय 5 मिनट और इंक्रीजिंग द स्पीड. मॉनिटर इंटेंसिटी विथ अ रेटिंग ऑफ परसीव एक्सर्शन स्केल. साथ साथ वियर द कंफर्टेबल शूज एंड वियर द कंफर्टेबल क्लॉथेस फॉर एक्सरसाइजेस. नेक्स्ट एक्सरसाइज इज फ्लेक्सिबिलिटी एक्सरसाइजेस. फ्लेक्सिबिलिटी एक्सरसाइजेस इज वेरी इंपॉर्टेंट टू इंक्रीज द फंक्शंस ऑफ द जीरियाट्रिक पीपल्स आर यू कैन से दैट टू इम्प्रूव द क्वालिटी ऑफ लाइफ आर we can use before giving the different task related training we should start with flexibility exercises. to ye jo flexibility exercises hai iski bhi ye dosage jo mention ki hui hai hum 2 din ya 2 din se zyada ek hafte mein aap karwa sakte ho isko. sath sath jo intensity of flexibility exercise is very very important because sometimes we can give some atrogenic injury in the form of muscle strain, sometimes over neural stretch or sometimes over capsular stretch which creates some other problems. so when you are performing the flexibility exercises always monitor the intensity, hai na. to hame kya karna hai, stick to the point of feeling tightness or slight discomfort. kyunki jab aap ise stretch karoge indirectly कुछ और टिश्यूज भी स्ट्रेच हो सकते हैं. नेक्स्ट वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट इज पोजीशनिंग ऑफ द स्ट्रेचिंग एक्सरसाइजेस. क्योंकि जो आप एडल्ट में आप जो पोजीशनिंग यूज करोगे वो शायद हमें इसमें करने में प्रॉब्लम्स क्रिएट हो सकती है. तो अकॉर्डिंग टू द पेशेंट्स, अकॉर्डिंग टू द वेरिएबिलिटी, अकॉर्डिंग टू द फीचर, अकॉर्डिंग टू योर इवेल्युएशंस आपको इसमें ध्यान में रखना होगा. वैसे जो रिसर्चेज हैं वो ये कहते हैं कि मिनिमम 60 सेकेंड आपको होल्ड करना है ना. 60 सेकेंड होल्ड करेंगे और कम से कम 2 से 3 रिपीटेशंस होनी चाहिए. और बेसिकली वी शुड टारगेट ऑल मेजर ग्रुप मसल्स. ऑल मेजर ग्रुप्स मींस मोर इम्फेसाइज ऑन पोस्चुरल मसल्स और यू कैन सेज दैट मोर फोकस ऑन टोनिक मसल्स. ठीक है, तो कोई भी एक्सरसाइज शुरू करने से पहले हमें फ्लेक्सिबिलिटी एक्सरसाइजेस को आपको जरूर कराना है. बट टेक सम प्रिकॉशन, इफ यू परफॉर्म एक्सेसिव फ्लेक्सिबिलिटी एक्सरसाइजेस इट कैन लीड मसल वीकनेस. नेक्स्ट वन इज स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइजेस. तो स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइजेस जो है बेसिकली आप हफ्ते में 2 दिन अपने मरीज को या 2 से ज्यादा भी आप दे सकते हो अकॉर्डिंग टू द नीड्स. आपको इंटेंसिटी का ध्यान में रखना होगा. तो बेसिकली जो हम एक्सरसाइजेस शुरू करेंगे ये लाइट इंटेंसिटी से आपको शुरू करना है, 40-50% ऑफ 1 RM. और आप इसे मॉडरेट इंटेंसिटी तक ले जा सकते हो, 60-70% ऑफ 1 RM. प्रोग्रेस दिस एक्सरसाइजेस अकॉर्डिंग टू द नीड. यू कैन यूज डिफरेंट टेक्निक्स ऑफ स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइजेस like Delorem or McQueen or Oxford. But always remember, being a geriatric physical therapist, we should more focus on functional strengthening exercises. क्योंकि कुछ studies conduct की गई, जैसे एक scientist थे Sale, उन्होंने एक study conduct की कि कुछ geriatric population ऐसी थी कि जिनको sit to stand में problems थी, डिफ़िकल्टी इन स्क्वाटिंग्स के अंदर प्रॉब्लम्स थी. तो ज़्यादातर एक ग्रुप के अंदर लोगों ने आइसोलेटेड क्वाड्रिसेप्स स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइजेस साथ साथ ही फ्लेक्सर की स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइज कराई गई.
और उसके लिए जो भी उनको आउटकम मेजर लेना था, मसल स्ट्रेंथ, बाकी पेन वगैरह, बट जो दूसरा वाला ग्रुप था उसके लिए जो स्क्वैटिंग है उसे एज ए आउटकम मेजर यूज किया गया, और उस ग्रुप को फंक्शनल एक्सरसाइजेज इन द फॉर्म ऑफ डिफरेंट टाइप ऑफ स्क्वाटिंग प्रोग्रेशन एक्सरसाइजेस उनसे कराई गई। तो ये देखा गया कि इसके अंदर हेलो सर, यू आर नॉट ऑडिबल। क्योंकि यहाँ पे हम लोग ये छोटी सी गलती करते हैं, कभी कभी ऐसा होता है कि वी शुड मोर फोकस ऑन आइसोलेटेड स्टैंडिंग एक्सरसाइजेज आर ओकेसी एक्सरसाइजेज। तो यहाँ पे हमें टास्क को ध्यान में रखना है और टास्क से रिलेटेड ही आपको एक्सरसाइजेस, फंक्शनल एक्सरसाइजेस को डिजाइन करने होंगे। जैसे कुछ और रिसर्चेज ये शो करते हैं कि सम रिसर्चर्स कंक्लूड दैट स्ट्रेंथनिंग इज इनसफिशियंट टू अल्टर अबनॉर्मल मूवमेंट पैटर्न्स, है ना। जो मूवमेंट पैटर्न्स है जीरियाट्रिक पॉपुलेशंस में, स्ट्रेंथनिंग नहीं अल्टर कर पाती, है ना, क्योंकि एक ये पर्टिकुलर एरिया ब्रेन के अंदर एक पर्टिकुलर मोटर कार्टेक्स को ही ये स्टिमुलेट कर रहा है। तो यहाँ पे हमें ध्यान में रखना होगा कि स्किल ट्रेनिंग इज मोर इम्पॉर्टेंट इन कंपेरिजन टू द आइसोलेटेड आर ओकेसी एक्सरसाइजेस। तो हम लोगों ने इसमें आप एग्जांपल ले सकते हो, जैसे फॉर एग्जांपल योर पेशेंट इज अनेबल टू स्टैंड फ्रॉम सोफा और अनेबल टू स्टैंड फ्रॉम चेयर। तो हम लोगों ने क्या किया, इसको सुपाइन लाइन में स्टैंडिंग एक्सरसाइजेस क्वाड्रिसेप्स की या फिर प्रोन में जी मैक्स की, जो भी आपने किया, तो शायद वो ज़्यादा इफेक्टिव ना हो। हमें क्या चूज करना होगा, सिट टू स्टैंड फंक्शनल एक्सरसाइजेस, है ना, डिफरेंट हाइट के लेवल पे, डिफरेंट डिफिकल्टी के हिसाब से आप अगर ये एक्सरसाइजेस यूज करेंगी तो ज़्यादा इफेक्टिव हो सकता है। बट जब भी हम स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइजेस परफॉर्म करवाएंगे, स्पेशली फंक्शनल स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइजेस, तो हमेशा कुछ वार्निंग साइंस को हमें ऑब्जर्व करना है। ये वार्निंग साइन क्या हो सकते हैं, ड्यूरिंग परफॉर्मिंग द एक्सरसाइज वी शुड ऑब्जर्व फॉर जॉइंट्स पेन और एनी अबनॉर्मल फेसियल एक्सप्रेशंस और एनी डिफिकल्टीज। साथ साथ आफ्टर एक्सरसाइजेस मींस आफ्टर और विद इन 24 आवर वी शुड ऑब्जर्व फॉर मस्कुलर पेन और एनी अदर थिंग्स और जॉइंट्स पेन, है ना। तो अगर ये सारी चीज़ें मिल रही हैं एक्सरसाइज के बाद, तो हमें फिर से इवेलुएट करने की ज़रूरत होगी, मे बी इट नीड्स मॉडिफिकेशंस। नेक्स्ट वन इज न्यूरो मोटर एक्सरसाइजेज आर न्यूरो मस्कुलर एक्सरसाइजेज। इट इज वेरी वेरी इम्पॉर्टेंट टू अचीव द फंक्शनल टास्क और टू इम्प्रूव द ADL इन ओल्डर पॉपुलेशंस। क्योंकि हमें शुरू में पहले टारगेट क्या किया हम लोगों ने, एरोबिक एक्सरसाइजेस, फिर हम लोग फ्लेक्सिबिलिटी एक्सरसाइजेस, फिर स्ट्रेंथनिंग, फंक्शनल स्ट्रेंथनिंग, अब हमें बात करनी है न्यूरो मोटर एक्सरसाइज के ऊपर और न्यूरो मस्कुलर एक्सरसाइजेस। तो इसको हम 2-3
आई थिंक सर डिस्कनेक्ट हो गए हैं. यस मैम. कॉल करूं उनको. कॉल करती हूँ मैं. हेलो. हेलो. यस सर. स्क्रीन भी विजिबल नहीं है सर आपकी अभी. अच्छा अच्छा ठीक है मैम. मैं करता हूँ. नाउ विजिबल मैम. यस सर इट इज. यस इट इज विजिबल. ओके. तो बेसिकली स्टार्ट करते हैं मैम. बेसिकली हम लोग डिस्कस कर रहे थे एक्सरसाइज प्रिस्क्रिप्शन फॉर जीरियाट्रिक पॉपुलेशंस. इसके अंदर हम लोगों ने डिस्कस कर लिया एरोबिक एक्सरसाइजेस, डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइजेस, मोर फोकस ऑन फंक्शनल स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइजेस, एंड नेक्स्ट वन इज फ्लेक्सिबिलिटी, आफ्टर दैट न्यूरोमोटर एक्सरसाइजेस. तो सी हियर द न्यूरोमोटर एक्सरसाइज. मैं फुल स्क्रीन कर ले रहा हूँ. See here the neuromotor exercises. So this is the frequency of neuromotor exercises or neuromuscular exercises. Basically, हम इसे हफ्ते में 2 से 3 बार करवा सकते हैं. ACSM की guidelines के according जो हम neuromuscular training या neuromuscular exercises करवाएंगे, ये easy level to difficult level. Means progressively difficult postures that gradually reduce the बेस ऑफ सपोर्ट. जैसे टू लेग स्टैंड, देन सेमी टेंडम स्टैंड, देन टेंडम स्टैंड, वन लेग स्टैंड. तो हमेशा जैसे हम लोगों एडल्ट बंदों के अंदर कराते थे या दूसरी पॉपुलेशंस के अंदर कि पहले स्टेबल सरफेस के ऊपर विथ आई ओपन देन आई क्लोज, है ना. तो इसको हमें फॉलो करना है. नेक्स्ट वन इज डायनामिक मोमेंट डेट परटुबरेट द सेंटर ऑफ ग्रेविटी, टेंडम वॉक, सर्किल टर्न, स्ट्रेस पोस्चुरल मसल्स ग्रुप, स्पेशली टारगेट द हील स्टैंड एंड टो स्टैंड फॉर काफ मसल, गैस्ट्रोसोरियस मसल्स, रिड्यूसिंग सेंसरी इनपुट, स्टैंडिंग विथ आई क्लोज. तो जिस तरह से हम लोग बैलेंस ट्रेनिंग या प्रोप्रियोसेप्टिव ट्रेनिंग का जो प्रोग्रेशन करते थे उसी तरह से इसमें करेंगे, बट ऑलवेज रिमेंबर फॉर वेरिएबिलिटी ऑफ द पेशेंट्स, क्योंकि ये जीरियाट्रिक पेशेंट्स हैं, इसके अंदर बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो सकती है.
बहुत सारी और भी दिक्कत होगी, तो शायद अगर कुछ स्पाइनल डिसऑर्डर्स आर अदर प्रॉब्लम्स, तो मे बी योर पेशेंट इज अनेबल टू हील स्टैंड, है ना। अगर स्क्रीन आपने कर लिया है, कोई एसोसिएटेड अबनॉर्मिलिटीज नहीं है, तो आप पहले इसे इजी लेबल से या सपोर्ट के साथ साथ हम धीरे धीरे करके इसे प्रोग्रेस कर सकते हैं। तो सी हियर सम एक्सरसाइजेस फॉर जीरियाट्रिक्स पीपल्स, सी हियर स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइजेस, साइकिलिंग, स्क्वाट एंड लंजेज एक्सरसाइजेस, टिम्बर एक्सरसाइजेस अगेंस्ट द वॉल, पैसिव रेंज ऑफ मोशन एक्सरसाइजेस फॉर ओल्डर पॉपुलेशंस। नेक्स्ट वन इज सी हियर रिसेंट रिसर्च पब्लिश अ प्रोटोकॉल फॉर जीरियाट्रिक पीपल्स विच मोर टारगेट्स ऑन बैलेंस एंड फिजिकल परफॉर्मेंस। सी हियर ओटागो होम बेस्ड एक्सरसाइजेस, तो फॉर लोअर एक्सट्रीमिटी स्ट्रेंथनिंग more target on ankle dorsiflexor, ankle plantar flexor, knee flexor, knee extensor, hip abductor, balance training, knee bends, backward walking, walking and turning around, walking sideways, tandem stance, tandem walking, heel walking, toe walking, sit to stand। इसे भी हमें प्रोग्रेस कैसे करना है उसी तरह से इजी टू हार्ड लेवल। नेक्स्ट वन इज सम अदर एक्सरसाइजेस, सी द प्रोग्रेशन, रीट्रेनिंग बैलेंस यूजिंग टास्क फोकस वर्क स्टेशंस। इसमें भी उसी तरह से हमें प्रोग्रेस करना है, आप देख सकते हैं इसके प्रोग्रेशंस। नेक्स्ट वन इज एग्जांपल ऑफ प्रोग्रेशन एक्सरसाइजेस फॉर सिट टू स्टैंड, सी हियर other work stations for this type of exercises, see here progression of these exercises. Next one is some suggestive exercises for older populations suffering from osteoporosis. This is just a example of a disease, है ना। इसी तरह से जो भी उनकी दिक्कत होगी उसके अकॉर्डिंग स्पेसिफिक एक्सरसाइज प्रोटोकॉल्स हम बना सकते हैं। ये एक जस्ट मॉडल्स है एक प्रोटोकॉल किस तरह से, तो जब भी हम कोई भी प्रोटोकॉल डिज़ाइन करेंगे तो अकॉर्डिंग टू द नीड्स ऑफ द पेशेंट्स, अकॉर्डिंग टू वेरिएबिलिटी ऑफ द पेशेंट्स, हमें ये डिसाइड करना होगा टोटल ड्यूरेशंस ऑफ द प्रोटोकॉल्स, देन टोटल नंबर ऑफ द विजिट, देन फ्रीक्वेंसी ऑफ द विजिट, इसके हिसाब से हमें डिसाइड करने होंगे। गोल के हिसाब से आप अपने इंटरवेंशंस को यूज़ कर सकते हैं। तो सी हियर एरोबिक एक्सरसाइजेस, वॉकिंग, यहाँ पे लिखा हुआ वॉकिंग 3 per week 15 to 60 minutes, साइकिलिंग, स्विमिंग। नेक्स्ट वन इज स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइजेस, तो जो स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइजेस होगी आपको किस तरह से क्या डोजेस देना है, किस टाइप की फंक्शनल, यू आर टारगेटिंग द ग्रुप ऑफ मसल्स और सिंगल मसल्स, उसके हिसाब से आपको डिसाइड कर लेना होगा। फॉर पेन मैनेजमेंट यू कैन यूज डिफरेंट टाइप्स ऑफ पेन मॉड्यूलेशन मोडालिटीज, टेंस, जेंटल हीट एक्सेट्रास। नेक्स्ट वन इज पोस्चुरल एक्सरसाइजेस, पोस्चुरल एक्सरसाइजेस, जो भी आपको ग्लोबल बॉडी पोस्चुरल डेविएशंस मिला या जो स्पाइनल पोस्चुरल डेविएशंस हैं उसको हम कोशिश करेंगे करेक्ट करने की विद द हेल्प ऑफ वेरियस पोस्चुरल एक्सरसाइजेस। नेक्स्ट वन इज बैलेंस एक्सरसाइजेस, पेशेंट्स एजुकेशन इज मोस्ट इम्पॉर्टेंट, फॉल मैनेजमेंट, फॉल मैनेजमेंट्स के लिए पहले भी हम लोगों ने इसकी स्क्रीनिंग की थी, उसके अकॉर्डिंग जो भी बैरियर होंगे उसे हमें देखना होगा। सी हियर सम एग्जांपल ऑफ द एक्सरसाइज, सी ओल्डर पॉपुलेशंस, ओल्डर पीपल्स हाउ दे कैन परफॉर्म द स्क्वाटिंग एक्सरसाइजेस। Next one is exercise to avoid when osteoporosis is established. तो ये हम सबको पता है कि बहुत ज़्यादा strenuous या जो vigorous exercises है हम उसे avoid करेंगे, high intensity exercises को avoid करना है।
क्योंकि इट कैन लीड सम अदर प्रॉब्लम्स. तो ये जो भी एक्सरसाइजेज आप एडवाइज करोगे अकॉर्डिंग टू द पेशेंट्स मींस कस्टमाइज फॉर्म में हमें करना है. मोस्ट ऑफ द पीपल्स एसोसिएटेड विथ ऑस्टियोपोरोसिस सफरिंग फ्रॉम कंप्रेसिव फ्रैक्चर ऑफ द स्पाइन और अदर बॉडी पार्ट फ्रैक्चर्स. तो आपको ध्यान में रखना है कौन सी एक्सरसाइजेस किस तरह से आप करा सकते हो या उसको बचाने के लिए हमें क्या करने होंगे. नेक्स्ट वन इज पेन कंट्रोल. क्योंकि जो भी ओल्डर पॉपुलेशंस होगी पेन एक बड़ी कॉमन प्रॉब्लम्स है इनके लिए. ज़्यादातर देखा गया ये रिसर्चेस शो करते हैं कि स्टडीज हैव इंडिकेटेड दैट एज मेनी एज 50% ऑफ ओल्डर एडल्ट्स who live in the community and 40% to 80% of those in nursing home suffer from pain. तो आपको ध्यान में रखना है कि pain का जो analysis है वो हमें ध्यान में रखना होगा जब हम pain को manage करेंगे. क्योंकि most of the time we need integrated approaches to control the pain. ठीक है, तो यहाँ पे pain managements के लिए आप देख सकते हैं फिजिकल पेन रिलीफ स्ट्रेटजीज आर कॉग्नेटिव बिहेवियर स्ट्रेटजीज. यू कैन यूज डिफरेंट फिजियोथेरेप्यूटिक इंटरवेंशंस टू रिलीव द पेन. इसके अलावा आप यहाँ पे देख सकते हो कॉम्प्लीमेंट्री एंड अल्टरनेटिव मेडिसिन का भी हम यूज़ कर सकते हैं. तो दीज आर द नॉन फार्माकोलॉजिकल अप्रोचेज टू मैनेज द पेन. सी हियर, अब फिजियोथेरेपी में कुछ और हेल्प हम कर सकते हैं जीरियाटिक पॉपुलेशंस के अंदर, स्पेशली जो पेल्विक फ्लोर डिसफंक्शंस के डिसऑर्डर्स होंगे, मतलब जो बॉवेल या ब्लैडर पे कंट्रोल की प्रॉब्लम्स है या ऑटोमेटिक लीकेज ऑफ द यूरिन्स. ठीक है, तो वहाँ पे हम ज़्यादा टारगेट पेल्विक फ्लोर मसल्स को ही करते हैं. तो यहाँ पे देख सकते हैं आप प्रोग्राम कराएंगे, ये जो प्रोग्राम यहाँ पे मेंशंस है ये ज़्यादा इफेक्टिव हो सकता है. इसके अलावा टोनिक पेल्विक फ्लोर मसल एक्टिविटी कफ एंड स्नीज पैटर्न्स विच इज़ हेल्पफुल, ये एक जो अभी रिसेंट रिसर्च है इसके अकॉर्डिंग ये कोट किया हुआ है. तो यहाँ पे देख सकते हो कि पेल्विक फ्लोर मसल स्ट्रेंथनिंग प्रोग्राम कंसिस्टिंग ऑफ फास्ट एंड सस्टेंड वॉलंटरी कॉन्ट्रैक्शन for 10 set in each position of supine, sitting, standing and semi-squatting in the 8-week program with 20-minute PFMT in each position. One set of exercises comprise 10 fast and 10 sustained voluntary contraction and 10 rest period between the fast and sustained contractions. So, इस articles को आप चाहें तो इसको सर्च करके पढ़ सकते हैं, इसमें और भी बहुत सारी चीज़ें हमें मिल जाएंगी. नेक्स्ट वन इज इंटरवेंशन फॉर यूरोजेनाइटल एंड एनोरेक्टल डिसफंक्शंस इन द जीरियाट्रिक केयर, है ना, स्पेशली इवैक्यूएशंस ऑफ बॉवेल और ब्लैडर. तो सी हियर वाइडिंग पोजीशन एंड पैटर्न्स, इसमें हम लोग देख सकते हैं कि अफ्लेक्स लंबर स्पाइन एंड स्लम्प सिटिंग पोजिशन कैन लीड टू इनकम्प्लीट ब्लैडर एंड बॉवेल इम्पेटिंग. Many older patients may be perched in a high seat with leg dangling. Foot support is needed for trunk stability. तो यहाँ पे देख सकते हैं इसको करेक्ट करके, in forward lean sitting while maintaining a good lumbar curve, it is easy to relax the abdominal wall for widening. This is useful for all women, but we can use in different geriatric populations. Next one is see here defecation position and patterns. The position for defecation is similar to that used for voiding. Forward leaning at the hip open, the anal outlet, forearm resting on thigh, heel raised with weight resting on toes and eye looking ahead, not down, all assist in maintaining a lumbar curvature. This lumbar curve facilitate an effective evacuation patterns of abdominal bulging. But see here, this diagram show here, sometime your patient suffering from some hip disorders or movement deficit or sometimes due to lifestyle surgery in the form of hip replacement,
then this position is, second position is best for those people. Next intervention, aquatic physiotherapy in elderly. So basically, these are the, according to Australian Association of the Physiotherapy, but it is not possible in India for geriatric care. See here, I think it's not possible here. Next one is management of immobile or barely mobile older adults. तो बेसिकली ये हम ये कहेंगे जो हमारा थर्ड कैटेगरीज वाले जो जीरियाटिक पॉपुलेशंस होंगी, मे बी सफरिंग फ्रॉम वेरियस टाइप ऑफ डिजीज आर डिसऑर्डर विच कैन लीड्स स्पास्टिसिटी आर फ्लैसिडिटी आर रिजिडिटी सम अदर इनडायरेक्ट इम्पेयरमेंट्स इन द फॉर्म ऑफ एडिमा प्रेशर सोर्स आर मेंटेन आर मैक्सिमाइज द रिस्पिरेटरी फंक्शंस. तो इन सारे के लिए हमें स्ट्रेटजीज एंड गोल बनाने होंगे. ये सारी चीजें आप देख सकते हो. सी हियर, प्रिवेंशन ऑफ फॉल इन मोबाइल ओल्डर. पहले भी हम लोगों ने डिस्कस किया था कैसे असेस करेंगे. तो बेसिकली ये असेसमेंट की बात है, उसके अकॉर्डिंग जो हमें चेंजेस करने होंगे या जो मॉडिफिकेशंस करने होंगे आप इसके अकॉर्डिंग कर सकते हो. बाकी और कौन कौन से फैक्टर उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है हम उसके ऊपर काम कर सकते हैं. दीज आर द डिफरेंट टाइप्स ऑफ मोबिलिटी एड्स विच इज़ वेरी हेल्पफुल इन जीरियाट्रिक रिहेबिलिटेशंस. तो आप इसको भी देख सकते हैं यहाँ पे. लास्ट वन इज डिफरेंट टाइप्स ऑफ आउटकम मेजर्स. आप लोगों ने, हम लोगों ने सारे आउटकम मेजर्स पढ़े हैं. तो अकॉर्डिंग टू द नीड्स वी कैन यूज डिफरेंट टाइप्स ऑफ आउटकम मेजर टू चेक द प्रोग्नोसिस और टू चेक द इफेक्ट ऑफ इंटरवेंशंस. तो यहाँ पे हमें आउटकम मेजर्स अकॉर्डिंग टू नीड्स हम अपने हिसाब से चूज कर सकते हैं. फॉर फंक्शनल स्टेटस यू कैन चूज दीज मेजरिंग टूल, फिजिकल मोबिलिटी स्केल, एल्डरली मोबिलिटी स्केल, बार्थेलेन इंडेक्स एक्सेट्रा. दीज आर द रिफरेंस फॉर आउटकम मेजर्स. नेक्स्ट वन इज फॉर बैलेंस यू कैन यूज फंक्शनल रीच, लेटरल रीच, टाइम अप एंड गो, टाइम अप एंड गो मैनुअल्स, सी फंक्शनल स्टेप टेस्ट. तो दीज आर द रिलायबल एंड वैलिड आउटकम मेजर टू चेक द इफेक्ट ऑफ जीरियाट्रिक इंटरवेंशन और टू चेक द प्रोग्नोसिस. ये सारे इसके रेफरेंसेस हैं. आप और भी कुछ आउटकम मेजर्स, डेक्सिटी के लिए, पेन के लिए, लाइफ सेटिस्फेक्शन, कॉग्निटिव, गेट स्पीड्स, बेसिकली क्वालिटेटिव एनालिसिस ही हम करेंगे, फॉल रिस्क. तो दीज आर द रेफरेंसेस. सी हियर सम अदर आउटकम मेजर फॉर जीरियाट्रिक थेरेपिटिक इंटरवेंशंस, रेंज ऑफ मोशन एंड स्ट्रेंथ, फ्लेक्सिबिलिटी, टोन, इंडोरेंस, रिस्पिरेटरी फंक्शंस. तो ये सारे हम यूज कर सकते हैं एज अ आउटकम मेजर्स. साथ साथ ये इसके रेफरेंसेस हैं. दीज आर द रिलायबल एंड वैलिड टूल्स, है ना. But sometimes it creates some difficulty. That times we need translations of these tools. See here, pressure risk and skin integrity, circulation, postural deformities. ये सब ये tools हैं, हम इसको use कर सकते हैं. अगर इस तरह के इसको correct करने के लिए या manage करने के लिए आप कोई भी interventions ले रहे हो, ठीक है. Thank you. Sir, thank you. Any questions? No, sir, not from my side. Okay, thank you. Next class हमारी कब होगी? Sir, next week कर लेंगे. ठीक है मैम, thank you. Okay, sir, thank you. Thank you.